ਡਾਕਟਰ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਨੇ ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦਿਆਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪਹਿਲੀਆਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਜੋ ਆਪਣੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਕੰਮ ਆਪਣੇ ਵਾਅਦੇ ਪੂਰੇ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੀਆਂ ਉਹ ਕੰਮ ਅਗਰ ਕਾਂਗਰਸ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਪੂਰੀ ਸ਼ਿੱਦਤ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਕੰਮਾਂ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰਾਂਗੇ ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਉਮੀਦਾਂ 'ਤੇ ਖਰਾ ਉਤਰਾਂਗੇ। ਡਾਕਟਰ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਜੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਕੰਮਾਂ ਨੂੰ ਤਹਿ ਦਿਲੋਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਗਰ ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਮੰਤਰੀ ਆਪਣੇ ਕੰਮਾਂ ਨੂੰ ਕਰਨ ਲੱਗ ਜਾਣ ਤਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਸਭ ਮੰਸ਼ਾ ਪੂਰੀਆਂ ਹੋ ਜਾਣਗੀਆਂ। ਰਿਪੋਰਟਰ ਰਮੇਸ਼ ਅਰੋੜਾ ਬਾਈਟ ਡਾਕਟਰ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਨਾਉ ਸਟਾਰ ਟੀਵੀ ਦੀ ਇਹ ਰਿਪੋਰਟ। ਕੋਈ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਮੰਤਰਾਲੇ ਛੱਡਣ ਦਾ, ਪਰ ਉਹ ਬੰਦਾ ਛੱਡਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਪੈਸਾ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਯੂਨੀਅਨ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਤੋਂ 12,500 ਕਰੋੜ, ਉਹ ਮੈਂ 65 ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਰਬਨ ਸੀਟਾਂ 'ਤੇ ਆਪ ਲਵਾਉਂਗਾ, ਉਸ 'ਚੋਂ ਪੈਸਾ ਖਾਣ ਨਹੀਂ ਦਊਂਗਾ, ਤਾਂ ਕਿ 25 ਸਾਲ ਲਈ ਸੜਕਾਂ ਟੁੱਟਣ ਨਾ, ਤਾਂ ਕਿ ਉਹਦੇ 'ਚ ਉਹੋ ਜਿਹਾ ਸੀਵਰੇਜ ਪਾਇਆ ਜਾਏ ਜਿਹਨੂੰ ਚੂਹਾ ਨਾ ਖਾਵੇ, ਜਿਹੜਾ ਟੁੱਟੇ ਨਾ, ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਪਾਸਿਓਂ ਸਕਸ਼ਨ ਕਰੋ ਅਤੇ ਸੀਵਰ ਸਾਰ। ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਆਪਣੀ ਸੜਕ ਜਦੋਂ ਜੀ ਕਰਦਾ ਆਪਾਂ ਪੱਟ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਆਪਾਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਸੜਕ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬਣਾਉਂਦੇ ਜਿਹਦਾ ਸੀਵਰੇਜ 25 ਸਾਲ ਨਾ ਟੁੱਟੇ, ਜਿਹੜੀ ਸੜਕ ਨੂੰ ਤੋੜਨਾ ਨਾ ਪਵੇ, ਪਾਣੀ ਦੀ ਪਾਈਪ ਇੱਕ ਵਾਰ ਪੈ ਗਈ ਉਹ ਦੁਬਾਰਾ ਖਰਾਬ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬਣਾਉਂਦੇ? ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਪੈਸੇ ਖਾਂਦੇ, ਅਸੀਂ ਦੁਬਾਰਾ ਟੈਂਡਰ ਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਚੋਰੀਆਂ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ, ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰਨਾ? ਉਹਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਗੂਗਲ ਮੈਪਿੰਗ ਕਰਾਊਂਗਾ ਨਿਲੰਕਨੀ ਤੋਂ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ, ਵੱਡੇ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਕੰਪਨੀ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਕਰਦੇ ਕੀ ਲੋਕ ਹੈ, ਪੈਸਾ ਲੈ ਲੈਣਗੇ ਸਾਡੇ ਤੋਂ, 100 ਕਰੋੜ ਦੇ ਦਿਓ ਜੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਕਰਾਉਣੀ ਹੈ। ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਕਿੱਥੇ ਕਰਨੀ ਹੈ? ਪਹਿਲੀਆਂ 'ਚ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ। ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਸੜਕਾਂ ਟੁੱਟੀਆਂ ਰਹਿਣਗੀਆਂ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਕਰਾਂਗੇ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ? ਪਹਿਲੀਆਂ 'ਚ ਜਾ ਕੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਪਲੋਟ ਵੇਚਦੇ ਹਾਂ। ਤਾਂ ਕਰਨਾ ਕੀ ਸੀ ਕਿ ਗੂਗਲ ਮੈਪਿੰਗ ਕਰਕੇ ਜਿੱਥੇ ਕੰਮ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਜਿੱਥੇ ਮੈਂ ਪੈਸਾ ਭੇਜ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਪੈਸਾ ਉੱਥੇ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਲੋਕ ਰਹਿੰਦੇ ਹੈ, ਕਿ ਖਾਲੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਜਿੱਥੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਮੁੜ ਕੇ ਪੈਸੇ ਖਾਣੇ ਹੈ ਅਤੇ ਕਮਾਉਣੇ। ਮੈਂ ਕਿਸਮਤ ਵਾਲੀ ਹਾਂ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਕਾਊਂਸਲਰ ਮਿਲੇ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ ਚੱਲ ਕੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਕਰਦੇ ਹਨ, ਪਰ ਸਾਰੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ। ਜਾਂ ਜੇ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਅਰਬਨ ਸੀਟਾਂ ਦੇ ਘਰ ਬੈਠੇ ਜਿੱਤੇ ਹੁੰਦੇ। ਸੋ ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਇੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਹਜੇ ਫਿਲਹਾਲ ਬਿਜਲੀ 'ਤੇ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਸੋਲਰ ਜ਼ਰੂਰ ਲਵਾਓ, ਜ਼ਰੂਰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਇਹਦੇ 'ਚ ਸਬਸਿਡੀ ਦੁਬਾਰਾ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਗ੍ਰਿੱਡ ਨੂੰ ਬਿਜਲੀ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਜਿੰਨਾ ਤੁਹਾਡਾ ਸੋਲਰ, ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਸਮਝੋ, ਜਿੰਨਾ ਤੁਹਾਡਾ ਸੋਲਰ ਦੀ ਬਿਜਲੀ ਹੈ ਉਹ ਗ੍ਰਿੱਡ ਨੂੰ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡਾ ਬਿੱਲ ਆਉਂਦਾ ਉਸ 'ਚੋਂ ਕੱਟਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਬਕਾਊ ਬਿੱਲ ਹੈ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਨੈਗਲੀਜੀਬਲ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਬਿੱਲ ਹੀ ਨਾ ਆਵੇ। ਦੂਜਾ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਕੂੜੇ ਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਨ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਕੀ ਹੈ ਹੁਣ, ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੁੱਟ ਕੰਪਨੀਆਂ ਕਿਹਦੀ ਕਰਦੀਆਂ? ਕੂੜੇ 'ਚੋਂ, ਕੂੜੇ ਦੀ ਕਲੈਕਸ਼ਨ ਲੈ ਕੇ ਪੱਤਾਂ ਵਾਲੇ ਡੰਪ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਰਸਤੇ 'ਚ ਕੂੜਾ ਕਿਤੇ ਸੁੱਟ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਤਾਂ ਬਾਲਟੀਆਂ ਮਿਲਦੀਆਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੂੜੇ 'ਚੋਂ ਖਾਦ ਬਣਦੀ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਘਰ ਬਣਦੀ ਹੈ, ਜੋ ਆਪਾਂ ਖਾਂਦੇ ਹਾਂ ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਫਰੂਟ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਛਿੱਲੜ, 4 ਬੂਟੇ ਵੀ ਘਰ 'ਚ ਲਾਏ ਹੋਣ, ਉੱਥੇ ਬਾਹਰ ਵਾਲਾ ਬੂਟਾ ਹੋਵੇ ਉੱਥੇ ਖਾਦ ਬਣਾ ਕੇ ਪਾ ਦਿਓ, ਇਕੱਲੀ ਪਲਾਸਟਿਕ 'ਤੇ ਉਹ ਛੱਡ ਕੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ? ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਦਿਮਾਗ ਨਾਲ ਚੱਲਣਾ ਪਊਗਾ, ਸਾਡਾ ਸਾਥ ਦਊਂਗੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਰਲ ਕੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂਗੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਡੈਮੋਨਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਪਹੁੰਚਾਵਾਂਗੇ। ਇੱਕ ਗੱਲ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ ਵੀ ਚਾਹੇ ਜਿਹੜੇ ਮਰਜ਼ੀ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਨਵਜੋਤ ਜੀ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੋਣ, ਉਹ ਹਾਈ ਲੈਵਲ ਦੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਮਨਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। 5 ਪੁਲ ਪਾਸ ਕਰਾਏ ਸੀ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜੇ ਰੀਜ਼ਨ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਬਣੇ। ਸਪੋਰਟਸ ਪਾਰਕ ਪਾਸ ਕਰਾਏ ਸੀ, ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ, ਪੈਸੇ ਵੀ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਾਏ ਸੀ, ਇੰਪਰੂਵਮੈਂਟ ਟਰੱਸਟ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬਣੇ? ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਤਾਂ ਰੱਬ ਹੀ ਜਾਣਦਾ ਵੀ ਉਹ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਕੰਮ। ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਈਸਟ ਹਲਕਾ ਹੈ, ਜੇ ਐਤਕੀ ਆਪਾਂ ਜਿੱਤਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਅਗਲੇ 5 ਸਾਲ ਮੈਂ ਕੰਮ ਕਰੂੰਗੀ, 5 ਸਾਲ, ਫਿਰ ਅਗਲੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਮੈਂ ਲੜੂੰਗੀ। ਇਹ ਵਾਲਾ ਹਲਕਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਦੇਣ ਵਾਲੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ। ਸੋ ਇਹ ਮੇਰਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪ੍ਰੋਮਿਸ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਇਹੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਮੈਡਮ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਂਗੂ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਸਿੱਧੂ ਸਾਹਿਬ ਮਿਲੇ ਨਹੀਂ। ਤਾਂ ਐਤਕੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਪ੍ਰੋਮਿਸ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਕੰਮ ਕਰੂੰਗੀ, ਫਿਰ ਮੰਗੂੰਗੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਵੋਟ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮੰਗੀ, ਤੁਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਆਪ ਮੈਨੂੰ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਦਿੱਤੀ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਕੰਮ ਕੀਤਾ।
सो उस लेवल का काम करके दिखावांगे। हुण भी थोनू जे लगे कि साडे बंदियां ने काम किया है तो उन्हां नू सपोर्ट करना, पर साडा हमेशा यही रहिंदा है कि घरे बैठे असीं कागजां च लभदे रहिंदे आ कित्थों सानू पैसा इकट्ठा करिए, किहड़े डिपार्टमेंट चो मिले। अज दी डेट वी मैं बार नहीं आ रही क्योंकि असीं लड़ रहे हां, हर मंत्री नाल लड़दे हां। कल असीं मनप्रीत बादल नाल लड़ के 14 करोड़ रुपया लिता कि जिहड़ा साडा एरिया रह गया असीं पूरा लुक दा काम पूरा करना है, सानू होर पैसा चाहिदा है। सो असीं लड़ लड़ के पैसे लै रहे हां। आने वाले टाइम च तुहाडे हजे बहुत सारे टेंडर पए हैं लगन वाले, जिहड़े कि लग रहे हैं ऑलरेडी। आने वाले समय थोड़े जिन्ने कम रह गए वह पूरे कर देंगे। बाकी थोड़े विच जिहड़ा विचरना है वह मैं जदों 15 दिन बाद मेरा काम ऑफिस का खत्म हो जूगा तो मैं श्योर कर दी हां कि अगले 4.5 महीने में थोड़े विच हां जिहड़े थोड़े पर्सनल काम है वह भी जरूर असीं पूरे करांगे। थोड़े सारिया का बहुत बहुत धन्यवाद। ओएसडी जिहड़े ओएसडी सी उन्होंने यहोजे काम नहीं होन दिते जिदे करके लोगों साढ़े ते विश्वास हुंदा। चेयरमैन भी अकालियां दे बने, जिन्नियां इंपोर्टेंट पोजिशनज हैं जिहड़ियां चोरियां चल दियां सी अकाली दल वेले उही चोरियां हैड से उही बंदे करदे रहे, शक्लां उत्थे रह गईआं, नीचे वाले बंदे बदल गए। सो किते ना किते लोगों नूं फर्क नहीं नज़र आया, किते ना किते कांग्रेस वर्कर नूं अपना काम करन दा मौका नहीं मिलिया, जिहड़ा कि हुण थोड़े समय च कोशिश की जाऊगी कि वह लोग अगे आन ते काम फर्क जिवें राजा वड़िंग कर रहे हैं। जे सारे मंत्रियों काम करन लग जाए तो लोगों नूं विश्वास हो जाएगा कि आने वाले टाइम च साडी जिहड़ियां मंशा है वह जरूर पूरी होगी। सरकार का समा बहुत थोड़ा रह गया है, करीब करीब 2 महीने रह गए हैं, लड़ाई अजे मुक नहीं रही, अज भी कैबिनेट की मीटिंग हो रही है, तो क्या सरकार अपने वायदे पूरे कर पाएगी? क्योंकि लोगों को जिवें तुसीं अज फिर 5 साल मंगे ने, पहले 5 साल तो कुछ होया नहीं। लॉलीपॉप मंगने नहीं, लॉलीपॉप मंगने होंगे तो डिपार्टमेंट रह के पैसे खाँदा है ना। बैंक अकाउंट चेक कर लो, इनकम टैक्स की रेड करा दो, विजिलेंस करवा लो, तो देख लो भी उन्हें की कमाई की, उन्हें अपनी जेब खाली की है। सो लड़ाई जे पॉजिटिवली हो कि पंजाब का भला हो तो मैं कहनी हाँ सारा पंजाब वही जी लड़ाई लड़े। अज जे तुसी बहस की गल करते हो तो बहस ये वाली हेल्दी कॉम्पीटिशन होंगे, ये लड़ाई नहीं होंगी। तुसी रात दे 8 बजे बैठे हो, सवेरे 3 बजे तक बहस कर रहे हो कि आप क्यों नहीं पूरा कर सकते। समा थोड़ा रह गया, फिर तुसी वोट मांग रहे हो, मैनू 5 साल अगले तुसी फिर मांग रहे हो, क्योंकि पहले 5 साल सरकार ने इस तरह ही करते, इस तरह दे आरोप लग रहे हैं। देखो असी अमृतसर ईस्ट च काम किया, पहले दिन तो लैके हूँ तक मेरा काम नहीं रुकिया, किसी वार्ड च नहीं रुकिया। असी 100 करोड़ दिते, मेरे काउंसलर ने ईमानदारी ना लाए, मैं अपनी सीट ते हर काउंसलर नूं 8-8, 10-10 करोड़ रुपया मिलिया, उन्होंने लाया, उन्होंने काम किया, उन्होंने हूँ तक कर रहे हैं। थोनू अमृतसर ईस्ट दिख रही है, अमृतसर ईस्ट तो कोई हाथ नहीं सी पाता, पर ये लोग जिवें मेरे नाल अटैचड है, मैनू ये लगता है कि उन्होंने मेरी प्रेजेंस की कमी लगी। ਤਾਂ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਇਹ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਅਗਲੀ ਵਾਰ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਮੈਂ ਚਾਹੂੰਗੀ ਕਿ ਮੈਂ ਇਸ ਸਰਕਾਰ ਚ ਮੇਰਾ ਜੰਡੀ ਇਹ ਕੰਮ ਇਹ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਅਫਵਾਹਾਂ ਨੇ ਕਿ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਆਪਣਾ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਜਿਹੜਾ ਹਲਕਾ ਉਹ ਬਦਲ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਪਟਿਆਲਾ ਦੇ ਕਰ ਦੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜੋਗੇ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਲੜੋਗੇ। ਦੇਖੋ ਇਹੀ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਕਾਂਗਰਸ ਚ ਆਏ ਤਾਂ ਹੀ ਸਾਨੂੰ 2 ਸੀਟਾਂ ਆਫਰ ਹੋਈਆਂ, ਉਹਦਾ ਵੀ ਮੇਰੇ ਘਰ ਵਾਲੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਲੜਨ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ 2 ਸੀਟਾਂ, ਜਦੋਂ ਕਿ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਈਸਟ ਦੇ ਅੱਗੇ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਡਾਕਟਰ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਦੀ ਲਿਖੀ ਸੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਲਿਖੀ ਸੀ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਇਨਸਾਨ ਕੇ ਦਿਮਾਗ ਮੇਂ ਕੋਈ ਔਰ ਬਾਤ ਹੋਤੀ ਹੈ, ਬੰਦਾ ਸੋਚਤਾ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਮੇਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡਰੱਗਸ ਕਾ ਮੁੱਦਾ ਹੈ ਤੋ ਸ਼ਾਇਦ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਨਹੀਂ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰ ਪਾ ਰਹੀ ਔਰ ਇਸੀ ਲਈ ਡਰੱਗਸ ਇਤਨੇ ਸਾਲ ਤੱਕ ਲਟਕਤੇ ਰਹੇ ਤੋ ਸ਼ਾਇਦ BSF ਸਾਥ ਕੋਆਰਡੀਨੇਟ ਕਰਕੇ ਇਨ ਡਰੱਗਸ ਕੋ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰ ਸਕੇ। ਮੈਨੇ ਖੁਦ ਪੂਰੀ ਬਾਰਡਰ ਬੈਲਟ ਕਵਰ ਕੀ ਹੈ ਗਾੜੀ ਮੇਂ ਔਰ ਤਬ ਮੁਝੇ बॉर्डर बेल्ट पे कहा गया था कि ये यहाँ पे वल्टोहे की बिकती है, यहाँ पे लंगा की बिकती है, बॉर्डर पे लोग नाम लेके बताते हैं कि यहाँ पे इस बंदे की आती है। गुरदासपुर में लोगों ने इतने बड़े बड़े कड़ाहे दिखाए जिसमें सोना पिघलता है और उन्होंने कहा जी बॉर्डर से वहाँ से आता है, वहाँ पे मोहर लगी होती है पाकिस्तान की या दूसरी कंट्री की, यहाँ पे कड़ाहे में सोना आता है, सोना पिघल जाता है और सोना पैदा हो जाता है, तो अभी तक हम उसको पकड़ नहीं सके। तो इंसान ये सोचता है कि जो भी हो भला हो, मेरे स्टेट का भला हो, तुम सेंट्रल गवर्नमेंट से अलग हो के कोई काम नहीं कर सकते।
ऑलवेज बेटर होता है कि सेंटर और स्टेट, सेंटर और स्टेट इकट्ठे होके काम करें, पर नशा पंजाब से दूर होना चाहिए। मैडम लास्ट वाला जी, क्या 13 जनिए जो प्रोग्राम दिया गया है वो अगर पूरा नहीं होता तो नवजोत सिंह सिद्धू का स्टैंड क्या रहेगा? क्योंकि जब से मंत्री मंडल में बदलाव हुआ है ये आरोप लगते हैं कि जो मंत्रिमंडल में शामिल लोग हैं उनकी सांठगांठ है। ये खुद नवजोत सिंह सिद्धू भी एक बार ये मुद्दा उठा चुके हैं। जो आज के मंत्री हैं वो सारे 13 पॉइंट एजेंडा को मानने वाले हैं, माने हैं, और इसीलिए कैप्टन अमरिंदर जी को साइड पे किया गया ताकि ये जो 13 पॉइंट एजेंडा है वो लग रहा था पूरा नहीं होगा, इसीलिए इतने बड़े लीडर को जो कि इम्पॉसिबल लग रहा था साइड पे किया गया। वो बहुत टॉल लीडर हैं, सारी जिंदगी उन्होंने पॉलिटिक्स में लगाई है, सो उनको दूर ही इसलिए किया गया कि 13 पॉइंट एजेंडा में से मैक्सिमम चीजें हम पूरी कर सकते। देश के लिए खतरा है, देखो आप सबको पता है कि नवजोत सिद्धू एक ही बार अपने दोस्त की स्वेरिंग इन पे, नॉट एज अ प्राइम मिनिस्टर, अपनी दोस्त की स्वेरिंग इन पे गया, लांगा खुला, उसके लिए जप्फी डाली, उसके बाद ना वो पाकिस्तान गया, ना पहले गया है, ना वहाँ से पहले कुछ लेके आया है, ना कोई बिजनेस करता है पाकिस्तान के साथ। और यहाँ तो लोग बहुत बड़े बड़े बिजनेस और बहुत कारोबार और पाकिस्तान के लोग अपने घरों में भी बिठा के रखते हैं, तो हमारा तो पाकिस्तान से कोई रिश्ता नहीं। 3 बजे तक बहस कर रहे हो कि आप क्यों नहीं पूरा कर सकते, समय थोड़ा रह गया, फिर तुम वोट मांग रहे हो, मैंनू 5 साल अगले तुम फिर मांग रहे हो, क्योंकि पहले 5 साल सरकार ने इस तरह ही करते, इस तरह के आरोप लग रहे हैं। देखो असली अमृतसर ईस्ट काम पहले दिन तो लेके अंत तक मेरा काम नहीं रुकिया, किसी वार्ड च नहीं रुकिया, असी 100 करोड़ दिते मेरे काउंसलर ने ईमानदारी ना लाए, मैं अपनी सीट ते हर काउंसलर नू 8-8, 10-10 करोड़ रुपया मिलिया, उन्होंने लाया, उन्होंने काम किया, उन्होंने हूं तक कर रहे हैं, तो अमृतसर ईस्ट दिख रही है, अमृतसर ईस्ट तो कोई हाथ नहीं सी पाता, पर ये लोग जिवें मेरे नाल अटैच्ड है, मैनू ये लगता है कि उन्होंने मेरी प्रेजेंस दी कमी लगी, ता मैं जरूर अगली बार इलेक्शन मैं जाऊंगी कि मैं इस तुसी ऐस हलके चो देखो यही तो मेरी प्रॉब्लम है, जो कांग्रेस चाहे ताई सानू 2 सीटा ऑफर हुई ओदा भी मेरे घर वाले ने मेनू लड़न नहीं दिता 2 सीटा जदों की अमृतसर ईस्ट के अगे लिखा हुआ सी डॉक्टर नवजोत सिद्धू, ते नवजोत सिद्धू नू कहा गया सी भी भाई तू कोई सीट होर लभ ले, उन्हें उदो भी यही गल कही सी, हूँ भी मैंने पता है कि वो एज एम एल ए मैं नहीं लड़न दूंगा, पर मैं प्रॉमिस यही मेरा रहूंगा कि मैं कम एज एम एल ए करूंगी, हल्का ही रहेगा एजेंडे दे काम नहीं हुंदा, नवजोत सिंह सिद्धू उन्हां दी नहीं सुनी जांदी, उन्हां दा अगला स्टैंड की रहेगा? देखो ये तो वही दस सकते हैं, पर मैं 100% श्योर कि ये जरूर प्रवान होएगा, क्योंकि जिन्ने भी हुन मंत्री वो सारे मंत्री इसे गल ते अड़े हुए हैं कि वो 13 पॉइंट एजेंडा सारा पूरा होना चाहिए, राहुल जी भी क्लियर कर चुके हैं कि ये थोड़ा 13 पॉइंट एजेंडा पूरा होना चाहिए, जो अगे कहा गया है पुलिस वालों वो भी यही कहा गया है भी ड्रग्स से कंट्रोल चाहिए, लोगों सेफ्टी चाहिए है, सरकारी काम चाहिए है, सो थोड़ा हौली हौली दिख दिख नहीं रहे थे दिखूंगा। देखो मुझे नहीं पता कि उन्होंने चिट्ठी लिखी थी कि नहीं लिखी थी, कई बार इंसान के दिमाग में कोई और बात नहीं होती, बंदा सोचता है कि पंजाब में बहुत ज़्यादा ड्रग्स का मुद्दा है तो शायद पंजाब पुलिस नहीं कंट्रोल कर पा रही और इसीलिए ड्रग्स इतने साल तक लटकते रहे, तो शायद बीएसएफ साथ कोऑर्डिनेट करके इन ड्रग्स को कंट्रोल कर सके। मैंने खुद पूरी बॉर्डर बेल्ट कवर की है गाड़ी में और तब मुझे बॉर्डर बेल्ट में कहा गया था कि ये यहाँ पे वल्टोड़े की बिकती है, यहाँ पे लंगा की बिकती है, बॉर्डर पे लोग नाम लेके बताते हैं कि यहाँ पे इस बंदे की आंखें सुराख हो गई, लोगों ने इतने बड़े बड़े कड़ाहे दिखाए जिसमें सोना पिघलता है और उन्होंने कहा जी बॉर्डर से वहाँ से आता है वहाँ पे मोहर लगी होती है पाकिस्तान की या दूसरी कंट्री की, यहाँ पे कड़ाहे में सोना आता है, सोना पिघल जाता है और सोना पैदा हो जाता है, तो अभी तक हम उसको पकड़ नहीं सके। तो इंसान ये सोचता है कि जो भी उस भला हो, मेरे स्टेट का भला हो,
तुम सेंट्रल गवर्नमेंट से अलग होके कोई काम नहीं कर सकते। ऑलवेज बेटर होता है कि सेंटर और स्टेट, मैम सेंटर और स्टेट इकट्ठे होके काम करें, पर नशा पंजाब से दूर होना चाहिए। सुखबीर जी, क्या 13 जनवरी जो प्रोग्राम दिया गया है वो अगर पूरा नहीं होता तो नवजोत सिंह स्टैंड क्या रहेगा? क्योंकि जब से मंत्री मंडल में बदलाव हुआ है ये आरोप लगते हैं कि जो मंत्री मंडल में शामिल लोग हैं उनकी सांठगांठ है। ये खुद नवजोत सिंह सिद्धू भी एक बार ये मुद्दा उठा चुके हैं। जो आज के मंत्री हैं वो सारे 13 पॉइंट एजेंडा को मानने वाले हैं, माने हैं, और इसीलिए कैप्टन अमरिंदर जी को साइड पे किया गया ताकि ये जो 13 पॉइंट एजेंडा है वो लग रहा था पूरा नहीं होगा, इसीलिए इतने बड़े लीडर को जो कि इम्पॉसिबल लग रहा था साइड पे किया गया। वो बहुत टॉल लीडर है, सारी जिंदगी उन्होंने मीटिंग्स कर रहे हैं, तो उनको दूर इसलिए किया गया कि 13 पॉइंट एजेंडा में से मैक्सिमम। देश के लिए खतरा है, वो बाजवे नाल जपियां पांदे, इमरान खान नाल यारी नहीं पांदे। आप सबको पता है कि नवजोत सिद्धू एक ही बार अपने दोस्त की स्वेरिंग इन पे, नॉट एज अ प्राइम मिनिस्टर, अपनी दोस्त की स्वेरिंग इन पे गया, लांगा खुला, उसके लिए जप्पी डाली, उसके बाद ना वो पाकिस्तान गया, ना पहले गया है, ना वहाँ से पहले कुछ लेके आया है, ना कोई बिजनेस करता है पाकिस्तान के साथ। और यहाँ तो लोग बहुत बड़े बड़े बिजनेस और बहुत कारोबार और पाकिस्तान के लोग अपने घरों में भी बैठा के रखते हैं, तो कौन लोग पाकिस्तान से कौन लोग कौन लोग नहीं है, कौन लोग रखते हैं? पता है नहीं, आप बोलिए ना कौन लोग। जो विरोधी पार्टियां नहीं गल पा रहे हैं, मैंने लगता है जो अपने अंदर चाक लिया असं बहुत अगे चले जाते जो उन्होंने गंदगी सू दूर जे बिजली के कंट्रैक्ट गलत किए उन्होंने जे प्राइवेट बसा चलाइया उन्होंने एक एक परमिट दे से पंजाब का बुरा हाल किया उन्होंने जे प्राइवेट कॉलेज उन्होंने चलाए तो सरकारी हस्पताला से सरकारी स्कूलों के पैसे नहीं खर्चे तो उन्होंने नहीं खर्चे जे उन्होंने बेड़ा गर्क किया तो उन्होंने बेड़ा गर्क असं ठीक कर रहे क्योंकि जेडे प्राइवेट कॉलेज उन्होंने मंत्रियों ने बनाए उस कॉलेज बच्चे पढ़ के अज की डेट में नौकरी नहीं लगे और जे सरकारी कॉलेज जेडे ज्यादा एडमिशन देंगे बच्चों जे कि उसे पैसे लाए होंगे सरकारी स्कूलों के पैसे लाए होंगे बच्चों अपनी सेहत ले है ना अपनी एजुकेशन तो नुकसान है। जे सेंटर का मकसद ये है कि असं सेंट्रल रूल लाना चाहते हैं या पंजाब हटना चाहते हैं तो वह गलत नशा होगा। जो चाहते हैं कि पंजाब पुलिस को बीएसएफ रल के नशा दूर करेगी तो चक्की पर कट्ठे बैठ के अमृतसर ईस्ट ही साडा वो है, असं अमृतसर ईस्ट छड़ के कितने नहीं जाए।